अस्सलाम वालेकुम गर्ल्स, गर्ल्स वी हैव डन प्रेजेंट एज वेल एज पास्ट टेंस विद यू पीपल एंड टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट फ्यूचर टेंस. आई एम नॉट गोइंग टू स्पेंड मच ऑफ द टाइम ऑन फ्यूचर टेंस विद यू पीपल बिकॉज एज फॉर एज आई हैव सीन ऑल द पैसेजेस एट लीस्ट 5 to 10 years past papers, there isn't even a single paragraph which came to your final examination which belonged to the category of the future tenses. But still, this tense is used in different. It has obviously its own importance, and it is used in the English language structure obviously, and you can use it while answering your questions. But still, today we will try to finish it so that by tomorrow we will have the practice of its paragraph, as well as we will learn few of the rules of the rules by which you can avoid the general mistakes that you normally do in your paper. Let's start our today's lesson. Today we are going to do future tense, all of its four categories: indefinite, continuous, perfect continuous, right? Hopefully you are with me. Are you girls? Hello? Right, okay, I guess you people are awake. Let's start. Bismillahirrahmanirrahim. Today we are going to do future indefinite, future continuous, future perfect, and future perfect continuous. Let's start with future indefinite. I have told you the formulas which are used in the present as well as in the past. Same formula will be applied on the future tense, with only the difference of the helping verb that is used. Helping verb and verb obviously that will be different as compared to present and past. And this is what that I told you from the very beginning of our lectures, that it is the only different form of verb that differentiate in different tenses, right? This is the only form of difference in the form of the verb that differentiate one sentence from the other sentence, and which defines to which category these tenses belong. Into the future indefinite tense, the uses of future indefinite tense is, let's take the blue color. Future indefinite tense, it is used to describe any action which will happen in future, which will happen in future, right? Future is something which is going to happen yet, which is you do not know about it, still it has to come yet, right? And its formation is subject, shall and will is the helping verb which will be used. Verb is there, an object is there, and then question mark is there. It's so simple ke only the helping verb is will be changed. In past you used a second form of the verb, and then a was and verb were there, and now in future indefinite, in present indefinite you only use first form with the with the application of s and es. In the past indefinite you used the second form of the verb, in the negative you used did and first form of the verb, and in the future indefinite you will only use the shall and will as helping verb. Verb will remain, verb will take the first form, for its first form, then object, and then question and then full stop. He will go to school is an example, right? Let's do its exercise. वो मुझे मिलने आएगा. ही विल कम टू सी मी. मैं अपने दोस्तों को रुखसत करूँगा. आई शेल सी ऑफ माई फ्रेंड्स. मैं हर ख़तरे का सामना करूँगा. आई शेल फेस एवरी डेंजर. वो सुबह सैर को जाएंगे. दे विल गो फॉर अ वॉक इन द मॉर्निंग. हम तुम्हारा इंतज़ार करेंगे. वी शेल वेट फॉर यू. माली पौधों को पानी देगा. द गार्डनर विल वाटर द प्लांट्स. गर्ल्स हेयर सी दे लुक, देयर आर सम वर्ड्स विच आर यूज्ड फॉर नाउन एज वेल एज फॉर वर्ब. हेयर वाटर इज नॉर्मली वी टेक इट एज अ नाउन, राइट? बिकॉज वाटर इज द नेम ऑफ
something or some liquid. But here water is used as verb, right? पौधों को पानी लगाना एक काम है और water the plant एक काम है. water is used here as a verb, इसलिए इसकी second और third form भी हो सकती है. noun की second और third form नहीं हो सकती, ठीक है. जो सेकेंड और थर्ड फॉर्म होती है वो हमेशा वर्ब की होती है, और जो नाउन होता है उसकी नाउन को जो चीज़ बेहतर बनाती है या कमतर करती है वो एडजेक्टिव होता है, और एडजेक्टिव की डिग्रीज होती हैं, एडजेक्टिव की फॉर्म्स नहीं होती. राइट, कीप इट इन योर माइंड, दिस इज़ अ समथिंग दैट यू हैव टू कीप इट इन योर वर्ब के वर्ब की फॉर्म्स होती हैं एंड एडजेक्टिव की डिग्रीज होती हैं. राइट, यानी कम है ज़्यादा है, और फॉर्म्स डिफाइन करती हैं कि ये प्रेजेंट टेंस था या पास्ट टेंस था या फ्यूचर टेंस था. राइट, चीन हमेशा पाकिस्तान की मदद करेगा, चाइना विल ऑलवेज हेल्प पाकिस्तान. वो ज़रूर जुर्माना अदा करेगा, ही शल पे द फाइन. मैं वजीफ़ा हासिल करके रहूँगी, आई विल गेट द स्कॉलरशिप. ये बच्चा झूठ नहीं बोलेगा, दिस चाइल्ड विल नॉट टेल अ लाई. राइट, दिस इज़ एन एक्सरसाइज विच बिलोंग्स टू द कैटेगरी ऑफ प्रेजेंट इन सॉरी फ्यूचर इनडेफिनेट. नाउ कमिंग टू द फ्यूचर फ्यूचर कॉन्टिन्यूस. राइट, इन द नाउ गर्ल्स यू रिमेंबर के इन द नेगेटिव, इन द नेगेटिव ऑफ द In the negative sentences of the future indefinite, you will place not in the negative sentences. For example, he will not go to school. Negative will come between verb and helping verb. Mm-hmm. And in the interrogative sentences, you will use helping verb in the start. Helping verb is will and shall, will plus shall, or उसके बाद पूरा जुमला आएगा. ठीक है, ये इसके नेगेटिव और इंट्रोगेटिव के बारे में अगर आपको लगे कि मैंने नहीं बताया. फ्यूचर कॉन्टिन्यूस टेंस पे आ जाए. फ्यूचर कॉन्टिन्यूस टेंस की ख़ास बात ये है कि कोई ऐसा काम जो कि माजी में शुरू हुआ था एंड दैट इज़ स्टिल गोइंग ऑन. राइट, इट इज़ स्टिल गोइंग ऑन, इट इज़ इट समथिंग विच इज़ स्टिल गोइंग ऑन इन स्टिल गोइंग ऑन द फ्यूचर. लाइक यू हैव टू प्लान टू डू इट एंड यू विल डू इट for a long time, like it will go on. इसकी formation में क्या है, shall and will is the helping verb, वो future indefinite में भी थे, but the difference is be and the first form of verb plus ing, this is the difference. In the indefinite tense you only use shall and will, in the future continuous tense you use be and first form of the verb plus addition of ing and with the addition of shall and will, and at the last you will place object in it. I shall be playing football in the evening tomorrow. In the negative obviously you will put not. Where you will put not, I shall not be, I shall not be here. Between, if the helping verb consists, if the helping verb consists of two or more words, if the helping verb consists of two or more words, definitely you place not between the, you will place not between the two of the helping verbs. Right, then in the interrogative sentences obviously you will bring shall helping verb in the start, then subject, then verb, then object, then question mark. Right, this will be the construction of future continuous. Now let's do its examples. Ab barish ho rahi hogi, it will be raining now. खिलाड़ी मैदान में खेल रहे होंगे, खिलाड़ी मैदान में खेल रहे होंगे. Players will be playing in the field. माली पौधों को पानी दे रहा होगा, the gardener will be watering the plant. देखें will be use हुआ हुआ है, ये पहचान है फ्यूचर कॉन्टिन्यूस की. शेल भी इस्तेमाल हुआ हुआ होगा, विल भी इस्तेमाल हुआ हुआ होगा, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ing का एडिशन दिया गया है.
परिंदे दरख्तों पर चहचहा रहे होंगे, बर्ड्स विल बी चिरपिंग इन द ट्रीज़। उस्ताद जमात को इंग्लिश पढ़ा रहा होगा बेचारा। द टीचर विल बी टीचिंग इंग्लिश टू द क्लास। वो मजाक नहीं कर रहे होंगे, दे विल नॉट बी जोकिंग। तुम हंस नहीं रहे होंगे, यू विल नॉट बी लाफिंग। डॉक्टर मरीज का ऑपरेशन नहीं कर रहा होगा, द डॉक्टर विल नॉट बी ऑपरेटिंग अपॉन द पेशेंट। ऑपरेटिंग अपॉन है जी, ये प्रेपोजिशन ऑपरेशन के लिए इस्तेमाल होती है, ऑपरेटिंग अपॉन विल बी यूज्ड। नेक आदमी दूध में पानी नहीं मिला रहा होगा, द ऑनेस्ट मैन विल नॉट बी मिक्सिंग वाटर इन मिल्क। क्या लड़का अपना सबक पढ़ रहा होगा, विल द बॉय बी रीडिंग हिज लेसन। इसमें नेगेटिव इंट्रोगेटिव एंड अफर्मेटिव सारे टेंसेस के आपने एग्जांपल्स देख ली हैं। नाउ कमिंग टू द फ्यूचर परफेक्ट टेंस, फ्यूचर परफेक्ट सेम, फ्यूचर परफेक्ट इज द टेंस इन विच वर्क विल बी कम्प्लीटेड बाई अ सर्टन फ्यूचर टाइम। सर्टन फ्यूचर टाइम विल बी देयर, लाइक देयर विल बी अ मैंशनिंग ऑफ टाइम इन द फ्यूचर परफेक्ट। A will and shall is the helping verb plus have will be used, and in the third form of the verb will be used in the future perfect tense. In the present perfect you have seen the use of has and have, and then third form of the verb. In the past perfect you saw the use of had and the third form of the verb, and in the future now you are seeing ke shall and will use, have will use, and third form of the verb will be used. In the negative sentences you use not between the helping verbs, between the helping verbs I shall not have, like shall and have helping verb, like helping verb is made of two words, that is why not will be placed between helping verb, then verb, then object. और इन द इंट्रोगेटिव सेंटेंस में आप हेल्पिंग वर्ब को जुमले के शुरू में ले आएंगे, बाकी सारा जुमला और आखिर में क्वेश्चन मार्क आ जाएगा, राइट। नाउ लेट्स डू इट्स फ्यू ऑफ इट्स एग्जांपल्स। वो अपना काम ख़त्म कर चुके होंगे, दे विल हैव कंप्लीटेड देयर वर्क। सूरज ग़ुरूब हो चुका होगा, द सन विल हैव सेट इन यूज़ होता है जी ग़ुरूब हो चुकने के लिए, खाली सेट नहीं इस्तेमाल होता, सेट इन यूज़ होता है। मेहमान आ चुके होंगे, गेस्ट विल हैव कम, उन्होंने नमाज पढ़ ली होगी, दे विल हैव ऑफर्ड द प्रेयर। डॉक्टर ने जख्मी की मरहम पट्टी नहीं की होगी, द डॉक्टर विल नॉट हैव ड्रेस्ड द इंजर्ड। उन्होंने ये गलती नहीं की होगी, दे विल नॉट हैव मेड दिस मिस्टेक। वो अखबार नहीं पढ़ चुके होंगे, दे विल नॉट हैव रेड द न्यूज़पेपर। कोई मुसाफिर बस में सवार नहीं हुआ होगा, नो पैसेंजर विल हैव बोर्डेड द बस। क्या तमाम परिंदे उड़ चुके होंगे, विल ऑल द बर्ड्स हैव फ्लोन। क्या वो जुए में सब कुछ हार चुका होगा, विल ही हैव लॉस्ट एवरीथिंग इन गैम्बलिंग। राइट, गैम्बलिंग इज द वर्ड विच इज़ यूज फॉर जुए में सब कुछ हारना, राइट। ये दीज आर द वर्ड्स विच आर प्रेजेंट ऑन योर स्क्रीन एंड यू कैन सी इट वेन एवर यू वॉन्ट, राइट। दिस वर द एग्जाम्पल ऑफ फ्यूचर परफेक्ट। नाउ कमिंग टू द फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस, लाइक यू हैव सीन द प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस इन विच आई टोल्ड यू कि देयर मस्ट बी अ मैंशनिंग ऑफ टाइम एंड देयर विल बी लाइक टाइम इज समथिंग स्पेसिफिक विद द फ्यूचर परफेक्ट एंड द यूज ऑफ सिंस एंड फॉर। सेम इज द केस विद द फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस। यू कैन सी हेयर कि दिस टेंस इज, नाउ लेट सी द यूजेज ऑफ दिस टेंस, कि दिस टेंस इज यूज टू डिस्क्राइब एनी एक्शन विच विल बी इन प्रोग्रेस ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम दैट विल एंड इन फ्यूचर, राइट। इसकी फॉर्मेशन में शेल एंड विल का इस्तेमाल करेंगे, हैव बीन आ जाएगा जी। फ्यूचर कॉन्टिन्यूस में आपने खाली बी इस्तेमाल किया था, ठीक है, ये बी सिर्फ कॉन्टिन्यूस में इस्तेमाल किया था, परफेक्ट में आपने हैज़ और हैव का इस्तेमाल किया था, बल्कि सिर्फ हैव का इस्तेमाल किया था। जब इन दोनों को कंबाइन करते हैं तो शेल हैव बीन इज़ द हेल्पिंग वर्ब विच इज़ यूज्ड इन इट। उसके बाद वर्ब आ जाता है और फर्स्ट फॉर्म, दैट इज़ फोर्थ फॉर्म ऑफ द वर्ब इज़ कॉल्ड एन ऑब्जेक्ट, देन यूज़ ऑफ सिंस एंड फॉर, एंड देन टाइम स्पेन, एंड एट द एंड यू पुट अ क्वेश्चन मार्क इन द इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस। आई शेल हैव बीन टीचिंग फॉर 20 ईयर्स,
next July, right? In the negative, you use not between the helping verbs. In the interrogative sentence, ये negative हो गए and ये interrogative हो गए. Interrogative में you bring helping verb in the start, then all the formation will remain same, and at the end you use question mark, right? Let's do few of its examples. वो सितंबर से बाकायदा स्कूल जा रहा होगा. ही विल हैव बीन गोइंग टू स्कूल रेगुलरली सिंस सितंबर. बशीर विल हैव बीन लर्निंग द लेसन फॉर 2 hours. द डॉक्टर विल हैव बीन एग्जामिनिंग द पेशेंट फॉर 10 minutes. परिंदे सुबह से चहचहा रहे होंगे. बर्ड्स विल हैव बीन चिरपिंग सिंस मॉर्निंग. तालिब इल्म 3 घंटे से पर्चा हल करते रहे होंगे. स्टूडेंट्स विल हैव बीन सॉल्विंग द पेपर फॉर 3 hours. लड़के सुबह से दरिया में तैर रहे होंगे. बॉयज़ विल हैव बीन स्विमिंग इन द रिवर सिंस मॉर्निंग. खिलाड़ी 1 घंटे से हॉकी खेलते रहे होंगे. खिलाड़ी 1 घंटे से क्या खेलते रहे होंगे जी? हॉकी खेलते रहे होंगे. प्लेइंग हॉकी फॉर एन आवर. वो 7 बजे से अखबार नहीं पढ़ रहा होगा. ही विल नॉट हैव बीन रीडिंग द न्यूज़पेपर सिंस 7 o'clock. वो शाम से नहीं खेलते रहे होंगे. शाम से है. दे विल नॉट हैव बीन प्लेइंग सिंस इवनिंग. बच्चा शाम से नहीं रोता रहा होगा. द चाइल्ड विल नॉट हैव बीन वीपिंग सिंस इवनिंग. नाउ गर्ल्स, आई हैव टोल्ड यू द यूज़ ऑफ सिंस एंड फॉर. सिंस जो है दैट इज़ यूज फॉर टाइम स्पेन इन विच ओनली वन एंड इज़ टोल्ड टू यू एंड अदर एंड इज़ स्टिल गोइंग ऑन विच इज़ नॉट मैंशन. इन फॉर, इन द यूज़ ऑफ फॉर टाइम पीरियड इज़ गिवन लाइक दिस. बोथ एंडज आर नोन टू यू. होपफुली यू गेट इट. नाउ गर्ल्स, आई विल सेंड इन द ग्रुप राइट विद इन फ्यू मिनट्स फ्यू ऑफ द एक्सरसाइजेज दैट आई टुक फ्रॉम योर की बुक. यू हैव टू सॉल्व दी सेंटेंसेज ऑब्वियसली इन द फ्यूचर टेंस बिकॉज दे बिलोंग टू द फ्यूचर कैटेगरी एंड यू हैव टू सेंड दीज एक्सरसाइजेज बैक टू मी राइट बाय टुमारो इंशाल्लाह ताला. We will revise all the tenses and then we will do few of the grammatical rules so that the possible mistakes that you people do either in solving the translation or in solving your question answers, you should avoid them, right? Hopefully you understood it. Thank you so much. Allah Hafiz.